अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं MS बर्ड्स पॉइंट और मैं हूँ माहिर मोहम्मद शहबाज। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि लव बर्ड्स के रेट कब बढ़ेंगे और ये भी आपको बताएंगे कि लव बर्ड्स के रेट बढ़ने भी हैं या लव बर्ड्स ऐसे ही रहेगा जैसे आजकल चल रहा है। उसके लिए दोस्तों वीडियो आपने पूरी देखनी है और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नेक्स्ट न्यू आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि लव बर्ड्स के अंदर दो वैरायटीज़ होती हैं, दो ग्रेड होते हैं। एक को कमर्शियल कहा जाता है, दूसरे को महंगी मोटिशन कहा जाता है। तो महंगी मोटिशन में आ जाते हैं जिसमें 1 लाख का एक परिंदा, 2 लाख का एक परिंदा, 3 लाख रुपए का एक परिंदा। और कमर्शियल में आ जाते हैं 1000 रुपये का एक पीस, 2000 रुपये का एक पीस, 3000 का, 10,000 रुपये का एक पीस, 15,000 और 20,000 तक के जितने होते हैं ये सब आ जाते हैं कमर्शियल लव बर्ड्स के अंदर। दोस्तों, आजकल जो हालात चल रहे हैं, दोनों परिंदे पिट कर रह गए हैं। उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है। एक एक चीज़ आपको तफसील से बताऊंगा, इंशाल्लाह मेरी बात आपको समझ आ जाएगी। दोस्तों, कमर्शियल लव बर्ड्स के अंदर ग्रीन फिशर की आज से 6 माह पहले प्राइस थी 3000 रुपये का एक पेयर और लोग नखरे करते थे, कोई देने को तैयार नहीं था। लेकिन आज उसकी प्राइस है 1000 रुपया एक पेयर की प्राइस, लेकिन कोई लेने को तैयार नहीं है। उसके अलावा दोस्तों, आज से 6 माह पहले कॉमन लटीनों की प्राइस थी 5500 रुपये का एक पेयर, लेकिन आज दोस्तों 2000 रुपये में भी कोई उठाने को तैयार नहीं। लटीनो पसनाटा ब्लैक आइज़, उसकी आज से 6 माह पहले थी 6000 रुपये का एक पेयर, लेकिन उसको भी आज 2000 रुपये में कोई उठाने को तैयार नहीं। उसके अलावा दोस्तों है लटीनो पसनाटा रेड आइज़, जिसकी प्राइस थी 6 महीने पहले तकरीबन 8000 रुपये का एक पेयर। आज दोस्तों 3000 रुपये में उस परिंदे को उठाने को कोई भी तैयार नहीं है। तो ये हाल है कमर्शियल लव बर्ड्स का। दोस्तों, अल्बाइनो रेड आइज़ आज से 6 माह पहले 18 से 20,000 रुपये का एक पेयर था, लेकिन लोग देने को तैयार नहीं थे, नखरे करते थे कि भाई 20 कम है, कम से कम 22, 23, 24 या 25,000 रुपये एक पेयर की प्राइस होनी चाहिए। आज दोस्तों 10,000 रुपये का एक पेयर कोई उठाने को तैयार नहीं, ये हाल हो गया। उसके बाद है दोस्तों अल्बाइनो ब्लैक आइज़, जिसकी आज से 6 माह पहले प्राइस थी कम से कम 12,000, 14,000, 15,000 रुपये एक पेयर की प्राइस। तो आज दोस्तों ये हाल हो गया कि 6,000 रुपये में भी कोई उठाने को तैयार नहीं है। उसके बाद दोस्तों आप महंगी मोटिशन की तरफ चले जाएं। जिस तरह कमर्शियल बुरी तरह से पिटा है, महंगी मोटिशन भी इसी तरह से पिटी है। दोस्तों, जो परिंदा आज से 6 माह पहले 15 लाख रुपए का था, आज उसको 2 लाख रुपए में कोई उठाने को तैयार नहीं। तो ये हाल हो गया दोस्तों महंगी मोटिशन का। दोस्तों, इन दोनों परिंदों के पिटने की वजह क्या हो सकती है, उसके लिए वीडियो आपने पूरी देखनी है। एक एक चीज़ आपको तफसील से बताने लगा हूँ। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ मेरी बात की आपको समझ आ जाएगी। दोस्तों, जब नया नया लव बर्ड्स पाकिस्तान में आया तो बड़े बड़े ब्रीडरों ने न्यू फैंसियर को ऐसे ऐसे ख्वाब दिखाए जैसे इस परिंदे ने पाकिस्तान की तकदीर बदल देनी है, पाकिस्तान का कर्जा उतार देना है। इतना प्रॉफिट है इस परिंदे के अंदर। झूठ बोल बोल कर इन्होंने परिंदे सेल किए, आवाम को चूना लगाया, आवाम को अपनी तरफ मुतवज्जे किया, ऐसे ऐसे ख्वाब दिखाए कि भाई ये परिंदा ऐसा परिंदा है, ऐसा बिजनेस है कि ये तो आपकी तकदीर बदल देगा, आपकी नहीं बल्कि आपके मुल्क की तकदीर बदल देगा। हर परिंदे को इन्होंने सेपलेट बोल कर सेल किया। कभी कहते हैं ये अल्बाइनो रेड आइज़ का सेपलेट है, कभी कहते हैं ये डॉनफेलो का सेपलेट है, कभी कहते हैं ये करमेनो का सेपलेट है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ, झूठ पे झूठ बोला इन्होंने और इन्होंने परिंदे सेल किए। दोस्तों, सेपलेट का मतलब ये होता है, आपको ये चीज़ समझने की ज़रूरत है। सेपलेट का मतलब होता है कि आप परिंदा ले रहे हैं ग्रीन फिशर, परिंदे का कलर है ग्रीन, और ये आपको कहेंगे ये अल्बाइनो रेड आइज़ का सेपलेट है। मतलब ये हुआ कि ये बच्चे देगा अल्बाइनो रेड आइज़ के। परिंदा है ग्रीन, बच्चे देगा अल्बाइनो रेड आइज़ के, यानी वाइट बच्चे देगा। तो इस तरह इन्होंने झूठ पे झूठ बोला और इन्होंने परिंदे सेल किए। ग्रीन फिशर की मार्केट में उस वक्त प्राइस थी 4,4500 रुपये का एक पेयर, लेकिन सेपलेट बोलने का ये 1000 रुपये एक्स्ट्रा ले लेते थे कि भाई ये सेपलेट है। जब ये बच्चे देगा तो बच्चे अल्बाइनो रेड आइज़ के देगा, यानी वाइट बच्चे होंगे और उनकी आँखें लाल होंगी।
तो इस तरह से इन्होंने परिंदे सेल किए झूठ बोल बोल कर। जब लोग इनसे परिंदे लेकर घर गए और उन्होंने 1 साल 2 साल 3 साल तक ब्रीड करवाई, कोई सेपरेट बच्चा पैदा नहीं हुआ, तो लोगों का यकीन उठ गया अब लव बर्ड से। मुझे एक बंदे ने लाटिनो पसनाटा का एक पेयर थमा दिया कि भाई ये बहुत नायाब परिंदा है, ये डनफेलो का सेपलिट है। तो मैंने उससे ले लिया, उसकी बात पे यकीन करके 1 साल उससे ब्रीड करवाई, 2 साल उससे ब्रीड करवाई, कोई ऐसा वैसा बच्चा पैदा नहीं हुआ, सब के सब पसनाटा ही पैदा हुए। तो उसको मैंने कहा कि यार आपने सेपरेट कहा था, वो कहता नहीं यार मुझे नहीं याद, ये सेपरेट नहीं हो सकता, इस तरह के सेपरेट नहीं होते। तो मैंने कहा भाई किस तरह के सेपरेट होते हैं। अब दोस्तों इस वक्त हाल ये हो चुका है कि लव बर्ड्स अगर आपने शौकिया घर में रखना है तो आप 1000 बार रखें, और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं लव बर्ड से कोई पैसा कमा लूँगा, कोई मैं अपने मसले मसाइल हल कर लूँगा, तो ये आपकी गलत सोच होगी, क्योंकि जिन्होंने पैसा कमाना था लव बर्ड से वो झूठ बोलकर कमा चुके। तो अब दोस्तों लव बर्ड्स के अंदर पैसा बिल्कुल भी नहीं है, लव बर्ड्स में पैसा फंसाकर पैसा डुबाने वाली बात है। अगर आपने शौकिया लव बर्ड्स रखने हैं, आप कमर्शियल रखें, आप महंगी मोटिशन रखें, आप 1000 बार रखें। अगर आप बिज़नेस का सोच रहे हैं कि मैं लव बर्ड से कोई पैसा कमा लूँगा, तो दोस्तों ये आपकी गलत सोच होगी। दोस्तों आजकल परिंदों का जो हाल चल रहा है, सब परिंदे पिटे हैं, लेकिन लव बर्ड्स ऐसा पिटा है कि लव बर्ड्स वापस अपने पाँव पर खड़ा नहीं हो सका। जावा भी पिटा है, कॉकटेल भी पिटा है, बजीज़ भी पिटा है, होगो रोमो भी पिटा है, लेकिन दोस्तों जो लव बर्ड्स का बड़े बड़े ब्रीडरों ने और माफियाज़ ने हशर किया है, ये अब अपने पाँव पे खड़ा होने वाला नहीं है। तो इसीलिए दोस्तों मेरा मशवरा ये है कि अगर आपने शौकिया रखना है तो आप ज़रूर रखें। लव बर्ड्स बहुत प्यारा परिंदा है, और अगर आप बिज़नेस का सोच रहे हैं तो दोस्तों ये आपकी गलत सोच होगी। बिज़नेस के हवाले से जिन लोगों ने पैसा कमाना था वो झूठ बोलकर कमा चुके और बहुत कमा चुके। तो अब दोस्तों लव बर्ड्स के अंदर पैसा बिल्कुल नहीं रहा। दोस्तों याद रहे, वीडियो बनाने का मकसद किसी परिंदे को अप या किसी परिंदे को डाउन करना नहीं, क्योंकि हम मार्केट में बैठे हैं, जो हाल सारा दिन मार्केट के अंदर बैठकर हम देखते हैं वही सब कुछ आपको दिखाना था। सो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात की समझ आ गई होगी। उसके अलावा दोस्तों जितने भी भाई दोस्त ये वीडियो देख रहे हैं, यकीनन आप सब के सब बर्ड्स लवर हैं, आप परिंदों से प्यार करने वाले लोग हैं। दोस्तों जैसा कि आप सब जानते हैं कि आजकल कहर बरसाती गर्मी चल रही है जो इंसान से बर्दाश्त नहीं होती। तो दोस्तों जितने भी भाई दोस्त वीडियो देख रहे हैं, सबसे मेरी गुजारिश है कि जितने भी आज़ाद परिंदे हैं आपने उनका भी ख्याल रखना है, क्योंकि आजकल गर्मी की वजह से उनको दाना पानी तलाश करने में बहुत ज़्यादा मुश्किलात पैदा होती है, जिसकी वजह से इनकी नस्ल कशी भी हो रही है। तो दोस्तों इनकी नस्ल कशी रोकने के लिए आप सबसे गुजारिश है कि अपनी छतों के ऊपर दाने पानी का इंतज़ाम करें। इंशाल्लाह अल्लाह पाक दुनिया व आखिरत में इसका बेहतरीन अजर देगा। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, ताकि हर नेक्स्ट न्यू आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो और नेक्स्ट न्यू टॉपिक के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।